Hello kids. Hello kids. Today's subject is English and chapter 5. Chapter 5 is sound of I. And I का sound E होता है. तो आज हम लोग sound of I सीखेंगे. Sound of I words. Sound of I as in zip. Zip में E का sound है, मतलब I का sound E होता है. And zip में E का sound आ रहा है, right? Sound of I as in zip. Read aloud. Zip, dip, hip, lip and tip. Sound of I as in bin, in. Bin, fin, pin, sin, win. Sound of I as in kid, id. Kid, bid, did, hid, lid. Sound of I as in fig. Fig, big, dig, rig, wig. Sound of I as in hill. Hill, bill, mill, till and will. So, similar words are rhyming words, remember? And read aloud. Little Jill goes up a hill. Jill sees a mill on the hill. The wind is chilled. Jill sips tea. And next page. So, हम लोग I words. I sound. Sound of I words हमने सीखा. And next page. Sound of I as in girl. Girl, okay? ध्यान से सुने. Girl. Read aloud. Girl, sir, fur. And sound of I as in bird. Bird, chirp and third. Sound of I as in shirt. Shirt. Shirt, dirt, skirt and first. And read aloud. 3 birds sit on a big tree. The birds chirp. So 3 चिड़िया जो है वो बिग ट्री पे बैठी है और वो चर्प कर रही है, यानी चहचहा रही है. अ मैन इन द शॉप पैक्ड माई शर्ट एंड स्कर्ट. एक मैन है शॉप पे जो उसके शर्ट और स्कर्ट को पैक किया. तो देन वो आदमी कह रहा है थैंक यू. एंड द नेक्स्ट पेज. साउंड ऑफ आई एज एन काइट. ओके, रीड अलाउड. Kite, bite, sight, fight, light and right. Sound of I as in ice. Ice, dice, nice, rice and vice. And sound of I as in 9. 9, dine, fine, mine, pine, shine. And sound of I as in hide. Hide, ride, side, tide, wide and slide. And similar words are rhyming words, right? Read aloud. 5 mice run on a big dice. They find some rice at its side and they slide off the dice. They fight to eat the rice. So इसमें हम लोग चीज़ करेंगे कि आई साउंड वर्ड को सर्कल कर देंगे. ओके, यहाँ पे So, see sound of I words. Mike, big dice, rice, side, slide, dice, fight and rice. Okay. So, next page हमने I sound words सीखा समझा. And next page check your progress. Read aloud and circle the odd word. Okay. So, wide, girl, tide, side and hide and ride. So इसमें odd word कौन सा है? Of course girl, girl. Wide, hide, tight, side, ride. Similar है. Girl जो है वो है odd. So इसको circle करेंगे. And fig, bat, big, wig, dig, gig. So last में word के ig है. हर word के last में ig है. But इस word के last में at है. तो ये हुआ odd word. So इसको circle करेंगे. Okay. And the next line ice, lice, mic, dice, vice एंड विग. तो हर वर्ड के लास्ट में सी ई है, सी एंड इसके लास्ट में क्या है? आई जी. सो दिस वर्ड इज ऑड वर्ड. तो इसको सर्कल करेंगे. ओके. जेट, किल, हिल, बिल, विल, मिल. सो ये तो पहले ही पता चल रहा है कि ये ऑड वर्ड है, तो इसको सर्कल करेंगे. सिक, विक, माइक, क्लिक एंड स्लिक. सो दिस हर वर्ड के लास्ट में क्या है? एस सी के है, सी के बट इस वर्ड के लास्ट में आई के ई. सो इसको सर्कल करेंगे. ओके. एंड द नेक्स्ट एक्सरसाइज
choose a word from the box and then write it with the having a similar word. तो विक के सिमिलर, यस, लास्ट में देखेंगे आई सी के किस वर्ड के लास्ट में आई सी के है, यस, आई सी के सिक के वर्ड में. ओके, सो विक सिक. एंड काइट, काइट का सिमिलर तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे आई टी ई किस वर्ड के लास्ट में है, आई टी ई, काइट. एंड हिप नहीं होगा, विग नहीं होगा, थर्ड नहीं होगा, पिन, माई किड, राइट, काइट राइट, सिमिलर है राइट, काइट एंड राइट. जिप, आई पी, जिप. तो आई पी देखेंगे यहाँ पे किस वर्ड के लास्ट में आई पी है, पिन है ना. जिप एंड नहीं, ये भी नहीं है सिमिलर. सो आई पी यहाँ है, हिप, जिप, हिप, तो यहाँ पे लिखेंगे. ओके, एंड लिड. सो आई डी देखेंगे यहाँ पे कहाँ है, किस वर्ड के लास्ट में आई डी है, किड. ये है आई डी, के आई डी, ये एल आई डी, किड, लिड. ओके, बर्ड, बर्ड, बर्ड का सिमिलर वर्ड आई आर डी देखेंगे तो यहाँ है आई आर डी, बर्ड एंड थर्ड, तो यहाँ पे थर्ड लिखेंगे. ओके, बिन, बिन, तो यहाँ देखेंगे इस वर्ड के लास्ट में क्या है, आई एन है, तो यहाँ देखेंगे आई एन कहाँ, यहाँ आई एन है राइट. पी आई एन, पिन, बी आई एन, बिन. एफ आई जी, फिग. एंड यहाँ देखेंगे आई जी किस वर्ड के लास्ट में है, यस, देयर इज आई जी, डब्ल्यू आई जी, विग, एंड एफ आई जी, फिग. एंड डाइस, डी आई सी, तो आई सी किस वर्ड के लास्ट में है, यहाँ देखेंगे आई सी, तो माइक एंड डाइस, सिमिलर वर्ड्स, तो यहाँ लिखेंगे. ओके, सो चैप्टर 5 कंप्लीट होता है. तो चैप्टर 5 में साउंड ऑफ आई वर्ड्स सीखे एंड उसकी एक्सरसाइज की. ओके, सो कीप प्रैक्टिसिंग, कीप लर्निंग.